बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, मैं हूं शहबाज और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे जी ब्राइटानिल टैबलेट के बारे में। ये जो ब्राइटानिल टैबलेट है, अगर आपके गले में ख़राश है या फिर अगर आपको खांसी आती है तो आप ये टैबलेट इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ व्यूवर, अगर आपको खांसी आती है या फिर जो अगर आपके गले में ख़राश है या फिर सुरकार सा रहता है तो आप ये टैबलेट इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो तरीका इस्तेमाल है वो है जी, एक टैबलेट सुबह और एक शाम को, यानी कि 2 टाइम जो है आपने ये टैबलेट इस्तेमाल करनी है। इंशाल्लाह आपको बेस्ट बेनिफिट मिलेंगे। इसके अलावा अगर आपको सांस की तकलीफ़ है और खांसी आती है या फिर सीने में खरखराहट होती है तब भी जो आप ये टैबलेट इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी बात समझ नहीं आई तो हमें कमेंट लाजमी करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, अब तक के लिए हमें इजाज़त दें। अपना और अपनी सेहत का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।